हे गाइस, एवरीवन टू माय चैनल न्यू वीडियो। आज हम देखेंगे हमारा गांव। हमारा बहुत सुंदर गांव है। तो देखिए आप लोग, हमारा गांव है, ये खेती है। ओ गाइस, तो दोस्त कमेंट करना हमारा गांव कैसा लगा। बहुत जंगल है इधर। तो दोस्तों, ये हमारा खेती है। ये हमारा खेती है। देख लो सब आप लोग। देखो देखो, ओ दिख रहा है ना पतंग। ओ हमारा पतंग है, पतंग। देखिए दोस्तों, पतंग। इस जगह पर एक चुड़ैल रहती है दोस्तों। इस जगह पे एक चुड़ैल रहती है। मैं आपको पास में दिखा रहा हूँ। बहुत जंगल है इधर। तो चलो गाइस, ठीक है, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।